SSD को रिप्लेस करेंगे HDD से। तो ये हमारा 120 वेस्टर्न डिजिटल का हार्ड SSD है, आप देख सकते हैं यहाँ SATA SSD। और ये अच्छी कंपनी है वेस्टर्न डिजिटल, आप लोग जानते ही होंगे। तो हमें इससे रिप्लेस करेंगे इसको। शुरू करते हैं। तो पहले हम लैपटॉप को हटा कर लेते हैं ताकि हमें ढूंढने में आसानी। दोस्तों देखो, आप जब भी SSD से इसको रिप्लेस करेंगे SSD को, तो अब ध्यान रखना कि पूरे लैपटॉप को खोलने की ज़रूरत नहीं है। सम लैपटॉप में, यानी ज़्यादातर लैपटॉप में आप इसको कुछ पैनल खोल के ही चेंज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे सिंबल अगर आप देख रहे होंगे तो यहाँ पे दिया है सिंबल रैम प्लस लेटर का, जो ये सिंगल देख रहे हैं ये हार्ड डिस्क का सिंबल है। यानी ये वाला जो पोर्शन हम खोलेंगे तो हम हार्ड डिस्क को बाहर निकाल सकते हैं, हमें ये सब खोलने की ज़रूरत नहीं है। ये वाईफाई के लिए और ये बैटरी है इसका। तो हम स्टार्ट करते हैं। हमें जैसे इसको पुश करेंगे तो बैटरी बाहर आएगा, हम खोल करके बाहर निकालेंगे। बैटरी निकालना भूले ना, ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि ये जो आप खोलते हो स्क्रू ड्राइवर से तो कुछ स्क्रू वगैरह अंदर गिर भी सकती है। तो अगर बैटरी लगाए तो शॉर्ट होने का चांसेस है। तो हमें इसे अवॉइड करना है, बैटरी सबसे पहले निकालना है। स्टार्ट करते हैं। मैं यूज़ कर रहा हूँ एक मल्टीपर्पज़ टूल। एक स्क्रू ड्राइवर भी है, इसमें खोल के, ये थोड़ा टाइट होता है, सख्त होता है, तो इसको थोड़ा जोर लगा कर आप लगाया बिल्कुल ना। तो ये रहा हमारा हार्ड डिस्क, देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसे बाहर निकालेंगे। इससे बाहर निकालने से पहले हम अपने SSD को बाहर निकाल लेते हैं। इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और देखते हैं कि ये कैसा है, दिखने में कैसा है और क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हमारा SSD है WD ग्रीन 120 GB, काफ़ी है। SATA SSD कस्टमर का रिक्वायरमेंट है, तो हम इससे चेंज करेंगे हार्ड डिस्क को। तो ये हमारा SSD है, ये देखिए। हम यहाँ रखते हैं और अपने हार्ड डिस्क को निकालते हैं, जो कि PC में पहले से इंस्टॉल है लैपटॉप में। तो ये दो स्क्रू है, वो इस दो स्क्रू से जो है ये फिक्स है, क्या कि वाइब्रेट हो तो ये हिले ना। तो ये दोनों स्क्रू को हमें खोलना होगा। आप कोशिश करें कि जो आप इसका स्क्रू ड्राइवर जो है वो मैग्नेटिक हो, ताकि आपको आसानी से ये चीज़ देख रहे हैं, मैग्नेटिक हो तो ज़्यादा आपको आसानी होगी। तो उसके बाद हम क्या करेंगे कि ये जो आप केस देख रहे हैं, इसको अपनी तरफ पुल करेंगे, पुल करके इसे निकालेंगे, ताकि ये जो नोच है यहाँ फिक्स है। अगर आप पुल नहीं करेंगे तो ये ऊपर नहीं आएगा, ये डायरेक्ट ऊपर नहीं आ सकता। बैक करके ऊपर करना है। ओके, ये रहा। अब इसमें ध्यान देने वाली बात ये है कि सम केस में क्या होता है, अगर आप इसको बिना रेड किए हुए अगर आप खोल लेते हैं पैनल से, यानी पैनल को निकाल लेते हैं इस हार्ड डिस्क से, तो आपको जब इसे इंस्टॉल करेंगे तो एक बार मिस्टेक हो सकता है। आप समझ नहीं पाएंगे कि मैं इधर से लगाऊं या इधर से लगाऊं, क्योंकि हम इसे इस तरह भी फिक्स कर सकते हैं और इस तरह भी फिक्स कर सकते हैं। तो इसको खास ध्यान देना है। तो अभी मैं ध्यान दे रहा हूँ। अभी हमारा जो हार्ड डिस्क का जो बैक पार्ट है, जो फ्रंट पार्ट बोल सकते हैं, जो ये वाला है वो ऊपर की तरफ है। ये हमेशा ऊपर की तरफ उसको फिक्स करेंगे हम। और तो ये खोलते हैं। हाँ, और ध्यान रहे ये वाला स्क्रू आप ना खोलें, ये हार्ड डिस्क का बॉडी स्क्रू है, इसे खोलेंगे तो आपका हार्ड डिस्क ख़राब हो सकता है। हमेशा आप साइड वाला स्क्रू खोलें, ये पैनल को टाइट करके रखें, सिर्फ इसी खोलें, ऊपर वाले को ना खोलें। खोलने के बाद आप क्या करें, आप इसको अपने हथेली पे ऐसे रखें और सिर्फ हार्ड डिस्क को ऐसे निकालें, ठीक है। और आप यहाँ भी देख सकते हैं एक छोटा नोच है और ये एक बड़ा वाला है। तो सेम ऐसा ही आप अपने इस वाले हार्ड डिस्क को ले, ठीक है, ये छोटा और ये बड़ा, ये पहचानने में आपको आसानी हो। अगर आप ऐसे भी लगा देंगे तो उल्टा हो जाएगा, तो फिर वो बैठेगा नहीं, इसीलिए हम ऐसा लगाएंगे। ये फ्रंट पार्ट ऊपर रहेगा, ऐसा लगा दिया हमने और स्क्रू को फिक्स करेंगे। ये कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप उल्टा गलत भी लगा देते हैं बैक साइड, तो आप उसको फिर से खोल के लगा सकते हैं, लेकिन फिर आप थोड़ा
कन्फ्यूजन में हो जाएंगे, क्या क्या गलत हो गया, क्यों नहीं बैठ रहा है। तो उससे अच्छा है कि आप हर चीज़ को एक बार बारीकी से देख लें फिर खोलें, नहीं तो जल्दीबाजी में खोल दें और बाद में थोड़ा परेशानी हो, आपको कुछ ट्रबल ना हो। इसीलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। ये एक अच्छे से काम करने का एक मेथड है। जो भी चीज़ हम करते हैं उसे अच्छे से समझते हैं पहले, ताकि नेक्स्ट टाइम वो गलती ना हो। तो ये हमारा पुराना हार्ड डिस्क है और ये हमारा नया SSD है। बहुत लाइट वेट है ये, इसके मुकाबले ये यानी इसका आधा है, आधा से भी ज़्यादा इसका वेट कम है। अगर ये 100 ग्राम है तो ये मान के चलें ये 35 ग्राम ऐसा है। तो ये इसका वेट है, हल्का है, बहुत लाइट वेट है और इसके अंदर वाइब्रेशन भी नहीं होता। अगर आप उसको बिना स्क्रू के भी लगाएंगे तो चलेगा, लेकिन कभी आप लैपटॉप को सेट करते हैं तो वो निकलने का चांसेस है। लेकिन ये वाइब्रेट करता है, ये मूविंग पार्ट इसके अंदर लगा हुआ है, इसीलिए इसको फिक्स करना बहुत ही ज़रूरी है। लेकिन इसके अंदर कोई प्लेटर या कोई मूविंग पार्ट नहीं है, इसलिए ये नॉर्मल है, आप इसे आसानी से लगा भी सकते हैं। अगर कोई स्क्रू भी भूल गए तो सेम आप यहाँ पे ऐसे रख के प्रेस करेंगे, उसके बाद आप इसको यहाँ से पुश कर देंगे और यहाँ देखेंगे कि लगा के ये हमारा बैठ गया है। यहाँ से घिस सकते हैं। और अब हमें क्या करना है, सेम ये दो जो स्क्रू थे हमें फिर से टाइट कर देना। ये चीज़ तो हमारा हो गया है कंप्लीट। और हमारा जो हार्ड डिस्क है वो रिप्लेस हो गया SSD से। बस हमें करना क्या होगा, अगर आप खुद से इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो इसमें कुछ प्रोसेस होते हैं, जैसे कि सम हार्ड डिस्क जो है, सम बायोस हार्ड डिस्क तो सारे की है, कुछ बायोस में जो इंस्टॉलेशन हुआ होता है वो MBR और दो बूट पोर्शन होते हैं, MBR UFI जो भी है अभी। तो अगर वो UFI में अगर हुआ होगा तो आप इसको UFI मोड में ही फॉर्मेट कर सकते हैं ये वाले को, क्योंकि बायोस इसका UFI में है। तो आप लेगेसी वगैरह से मारेंगे फॉर्मेट तो ये डिटेक्ट नहीं करेगा। आपका जो एक्सटर्नल पेन ड्राइव से अगर फॉर्मेट करते हैं तो वो डिटेक्ट नहीं करेगा, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आएंगे। तो उसके लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं आपके नज़दीकी जो भी सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का जो भी सर्विस शॉप है, वहाँ से आप उसको ईजिली करवा सकते हैं। अगर आप थोड़ा इंटरनेट पर रिसर्च करके खुद से भी करना चाहें तो कर सकते हैं, कोई बड़ी डील नहीं है, वो बात की चीज़ है। बस ये हमारा फिजिकली इंस्टॉल हो गया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, सब चेक करने के बाद एक बार मैन्युअली चेक कर लेंगे सब फिक्स है और इसे हम एज इट इज़ फिक्स कर देंगे, लगा देंगे। तो हम स्क्रू से टाइट करते हैं। यहाँ पे बैठा नहीं है तो थोड़ा सा हम कोशिश करेंगे कि उसको बैठाएं। ये कुछ चीज़ है उसको ध्यान रखने की ज़रूरत है। एक बार पहले बैठा है दबा अब इसको टाइट कर लें, कोई बात नहीं। अगर एक बार ना बैठे तो दोबारा भी कोशिश कर लें। ये हमारा फिक्स हो गया है, बिल्कुल फिक्स। अब हमें करना क्या है, आखिरी ये बैटरी को इंस्टॉल करना है इसके अंदर जैसे पहले था। ये देखें इसमें ये नोच है, ये नोच अंदर जाएगा और धीरे उसको पुश करेंगे ऑटोमेटिकली ये हो जाएगा, यानी लॉक हो गया। अब ये रेडी टू इंस्टॉल हो गया है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये छोटा सा वीडियो था, अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को जरूर लाइक करना और इससे कुछ आपको हेल्प मिला तो कमेंट भी करना। अभी मैं इसे चालू करके देखता हूँ, चालू हो रहा। इसके अंदर अभी तो बूट अभी लिख रहा है नो बूटेबल डिवाइस इंसर्ट फ्रॉम योर बूट, तो इंसर्ट बूट डिस्क एंड प्रेस एनी की। तो नो बूटेबल डिवाइस फाउंड कर रहा है, क्योंकि जो बूट फाइल है, बूट पार्टीशन है, वो इस वाले में हार्ड डिस्क में है जो कि हमने निकाल दिया है। और इसके अंदर जो हमने SSD लगाया है वो तो बिल्कुल क्लीन है, न्यू है। तो उसके अंदर बूटेबल फाइल है, नो बूट पार्टीशन है, कोई तरह का पार्टीशन, इसीलिए वो नो बूट डिवाइस दिखा रहा है।
तो हम बस अभी चेक करते हैं, कंट्रोल डिलीट से हम F2 प्रेस करके देखते हैं इसका बायोस को नियंत्रित करते हैं। ओके, PXE बूट सही है, अपने आप को बूट करना चाह रहा है। मैं इसमें एक पेन ड्राइव लगाता हूँ अभी, चेक करते हैं। पेन ड्राइव है हमारा, ऑटो का पेन ड्राइव है, इसको हम USB से कनेक्ट करते हैं। अभी बूट मैनेजर मैंने खोला है, F9 प्रेस करके देख सकते हैं कि जो हमने ये नोटबुक हार्ड डिस्क है और ये हमारा HP का ठीक है। तो हम अभी करते हैं विंडोज पासवर्ड रिकवरी। तो हम देखते हैं कि हमारा हार्ड डिस्क डिटेक्ट किया या नहीं। जो हमने SSD से रिप्लेस किया था, हम इसे कैंसिल करते हैं और जाते हैं टूल में, CMD खोल लेते हैं, डिस्क पार्ट। हमने डिस्क पार्ट को यानी जो डॉस का जो पार्टीशन मैनेजर है वो हमने अभी कमांड्स ओपन किया है। अभी हम डिस्क पार्ट में आ गए हैं। हम करेंगे लिस्ट डिस्क कमांड होता है, तो हम यहाँ पे देख रहे हैं, अगर आपको कुछ दिखाई यहाँ दे रहा होगा तो हमारा जो हमने इसके अंदर SSD लगाया था वो डिस्क 0 है, ऑनलाइन शो कर रहा है। और जो है आप देख रहे होंगे ये माउस अगर तो 111 यानी 111 GB शो कर रहा है, वो जो बेसिकली 120 है, क्योंकि आपको पता ही है कि कोई भी कंपनी जो शो करता है यहाँ पे वो नहीं देता है, पता नहीं क्यों नहीं देता है और क्यों यहाँ पे लिख देता है 120, जबकि उसको यहाँ पे भी शो करना चाहिए 120, क्योंकि उसने जो पैसे लिए हमसे वो 120 GB का लिया है, पर वो हमें दे रहा है 111 GB ऑनली। तो ये हमारा पार्टीशन है सिंगल, इसमें कोई पार्टीशन नहीं, बस ये दिखा रहा है कि हार्ड डिस्क प्रॉपरली सिस्टम ने डिटेक्ट कर लिया है। और तो बस आपको मुझे यही दिखाना था कि मैंने जो इसके अंदर हार्ड डिस्क लगाया, हार्ड डिस्क निकाल के जो SSD लगाया है वो इसने डिटेक्ट किया या नहीं किया। ओके, थैंक यू।